दोनों का क्वांटिटी है। हाँ लागू पड़छी ना लगावा हाँ लगावा पर ना क्रेडिट नोट मतलब क्रेडिट नोट 70 टका तुम लेके जाओ वापस उसका पैसा चाहिए। ठंडा हो बनवा तो जा हो दुकान ना कहना जी मुझे बोल जासु पुराना से पुराना कहाँ है भाई मत भी तो नानी बड़ा बड़ा बना देता अरे इधर सामना थी अच्छी बहुत यार बिल्डिंग तो ऐसा है तुम आओ तो हम इसे मशीन नो लक्ष्मी पेमेंट रहती है के बिग बाजार के बैठा है आमे तरह तरह ये बाट दिनी धर से दला किन तरह है से समले मंदिर आड़े मंदिर में देख दो मंदिर बैठे है दिख ये तीसरा ऑर्डर डाल दो। अभी वो जरा बाट मैंने नहीं डाला, मैंने नहीं डाला तीसरा। मैं नथी मी मशीन का देखे लोग तले पोलामा ना चलो इटा कितने टाइम लगवा दो 10-15 मिनट लगवा सांगे नहीं गिरी जमा तेरी और सही एटा पुराना दुकान है एटा तो और माटी के बिक्री ना हमार इसला फ्लाई ओवर लगी नहीं के खाली वही हां देखि सालो के दा अरे काना आउ उसो काना ओलगाडा नवार अछि ने दाम काटा नहीं नहीं आओ है उसो मारमा तो स्टार्ट हो ले तिला अंता हाँ हाँ अच्छा अच्छा सब्सिडी नहीं नहीं दाम का उसो जन आई कार पाखे अछि हैं तो तमन नहीं नो से पजड़टा पजड़ो तो केन पोचड़ाटा केन दुकान अछि बाजी था हैं गाड़ी एक्सीडेंट में बाजी था इंडियन नहीं नो क्या ना कसम उठा दिया है ची आन के गोला में कोई में लाइट कॉल हां मिलवा से टांगे नेले इटा काल फिर काल रो लग जाओ ऐसा तीन तो तो चलू छे ना किसी खड़ा है कितने पड़वा करते आ स्मार्ट पजड़ा जन लाल लाल जन हां बैकलाइट टा भांगी जी छे तो कांच था हां नहीं मिले से तो रो कर भी कुछ नहीं बंजा घर को कही देले हवा चेंज ग्लास भी ताकर चेंज करू बोले अपन नंबरटा भी देबे और टिके रह तो दिले केतना निकलो से भुजी कैसे बेल पहाड़ केंता झमेला कर ले जिन जो है दिने के मैंने 8:30 बजे दुई दादा भाई आले आ तमर से बहन कर सभे जिमा बोले ना बोले केंता कर मोटरसाइकिल दे बस के नमी अच्छा अच्छा हैं है दिना केतरा बिहा को अटेंड कर जिन जो चक्टा अच्छा सेटा है दिले 5 नंबर हेतिता आ गुटे से खिना पर छाड़ी देली सेटा डाकी दिले के हां किशोर जई दिला हां अच्छा वो बोले ना पोले आसी भुजी खाए मते फोन करबो बोला हां ना उठाला होला था बोली बुझलो केते मांस फिका हाला जिंचो हाँ। प्योर खसी लेते और को आइने फोन करथिली सागर देखि के हाँ। नेबे बोले तुमु नै करथिली हां मते कहथिलो प्योर खसी बोले माने झमेला करछन मुई काके धरि करी जिमी से तमर बहन कहछे मते नै करी जाई माने कहछन हैं से बेलरो गाड़ी उठ कहले नै करी जैतिले हेता से त बुझलो कि नी बोले के कहछे मुई आज मांस नै खानी जो आ के कहछे खाइमी आ के कहछे जेन खाई दै छो से थी कहछे के भल लागबान नी हेले धरो रे जिमा हेले से कहछे मुई राती गाड़ी नै चले जे नै चलो से थो हाँ बोला मुई काके बसे करी नहीं कह न पाखोट पाखटा 8 किलोमीटर हैं से कहछे मुई गाड़ी नहीं चले से कहछे मुई गाड़ी नहीं चले जे नै चलो ल थो हां आई देखो इदे कहछन जे पेरो आइले जिमा हाँ सोच जे मुझे का करू आमे तो खाई छु आ खाबा टन्नु है हो जमे बोल छ नै हेले नै खाइबो जुबली निके जइथिले जे 3 बजे खाई करी छ काना करबो कह अच्छा करा है सब तो हमर पार्टी रंगा बड़ा मुई जइथिली हेजना माझी पड़ा बुझलो छती चिता बनैथिला
ଆଇ ମାନେ ଯେନ୍କେ ଯାଇଛନ୍ ମାଂସ ମାନ ଖାଇଛନ୍ ନା ଆମର ଛତୁ ବି ହେଇଥିଲା ହଁ କାଲକା ଆସୱାନ ଖାନା ହେଇଥିଲା କାଲକା ରାତି ଯାଇଥିଲୁ ଛତି ଦେଇଥିଲା ଆଚ୍ଛା 9ଟା 12 ବଜାରଟା ଆଇଛନ୍ ତମର ସାନ ବଞ୍ଜା ଯିବା ମାଂସ ଅଛି କାଲକା ତ ଜୁଡ଼େ କି କେତେଟା ଅଛି ମତେ ଲାଗୁଛି ये सीरियल ଅଛି ହଁ ଏ ବିହାଘର ମାନ ତ ଘୋର ଘୋର କଥା ହେଉ ବର୍ଷ ତ ଦେଖିଲେ ବିହାଘର ହେଲାନ ମୁଣ୍ଡ ଖରାପ ବିହାଘର ଅଥା ହେଇଯିବ वही बात क्या बोलूं ये है कि बताया मैंने ये सब कह रहे कल जाऊंगा उसके बाद कल बात करता हूँ उससे ऐसा मजा नहीं आता सर नहीं बोले नहीं चले बुझल चलवा बंधुआ साड़ी दो सर आप बताइए अगर आप खाली ओनाम और रांधवा चला 20 हो जाए तो दूसरा एक बार आपका दिल ये साथ कैटरिंग देता, फैटरिंग छड़ी दियो दूसरी बार दे देता तार गाड़ी बड़ा आप होड़ी उसी सब का दे साथ ना दो उसी की जुबान की बात रखो तो 33,000 क्यों देगा आपका साथ हिसाब है खुद बताइए सर अब मैं अपने ऊपर लेकर इस पे हाँ, एक दो यार, ऑर्डर वजर भुंजा, क्लियर करवा दिए कोनी परिवा। अब वो मेरी बात नहीं रख रहा ताकि TT आओ अब देखा तो TT कि ना का हो फोन एतकी टका पेमेंट नहीं ट्रबल टिकट के लिए आइसक्रीम कितने हाउस सब आइसक्रीम अब उससे 380 लगा फोन आ रहा है मेरी बात नहीं कैसा रख कोई रहा, दिला मैं 280 लगा ही बोल दिला फिर पछे 380 केंदा लगा लाई की ରେवड़े ହେଇଥିବା इतवा बोले हमर कान ନାଇଁ ଆଉ ପେଟି ଚେଞ୍ଜ ହେଇଥିବା हैं ପେଟି ଚେଞ୍ଜ ହେଇଥିବା ହେଇଥିବ ବୁଝିଲ ସେଟା କିଲୋ ହିସାବ ଆଇଛି हां 2.5 केजी रहसी ହଁ 1.5 କେଜି ରହିଛି 3 କେଜି ଆବି ରହିଛି 5 କେଜି ଆବି ରହିଛି 5 केजी आनु ବୁଝିଲ 20 टा होना है ସେଟା ତାର ସବୁ ଅଛି चेक कर तू ई ग्लास टा प्लेन न रहे जेंडा जेन लेखा लुकी जेन है ଏଟା ଷ୍ଟିକର ଅଛି ଉଠେଇ ଦେଲେ ପ୍ଲେନ୍ ଆସିଯିବ ନା बोल के दे पिनू ये पिनले कंता जाना पड़ेगा